अरे मम्मा वो देखो मेरी मुर्गी वाली कुर्सी। अरे नहीं बेटा, ये मुर्गे वाली तेरी कुर्सी नहीं है, ये है तेरी कुर्सी। अच्छा ठीक है, मैं अपनी कुर्सी पर बैठ जाता हूँ। अरे मम्मा मेरी कुर्सी कौन सी है? अरे चिंकी बेटा, ये चॉकलेट वाली तेरी कुर्सी है। अरे वाह, मुझे चॉकलेट वाली कुर्सी मिल गई। मम्मी मेरी कुर्सी कौन सी है? अरे चिंटू बेटा, ये मुर्गी वाली तेरी कुर्सी है। अरे मम्मा मैं इस कुर्सी पर नहीं बैठूंगा, ये मुर्गी मुझे खा जाएगी। ठीक है तो बेटा, मैं इसे बर्गर वाली बना देती हूँ। दोस्तों अगर आप इंडिया से हैं तो जल्दी से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।